शौक को रहनुमा बनाया था, आप ही आप कट गए रास्ते। तो जब आप शौक को अपना रहनुमा बना लेते हैं तो आपके रास्ते जो है वो आसान हो जाए। हमारा नैरेटिव जो है वो या तो स्टेट से टकरा जाएगा, ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट से टकरा जाएगा, सही, या किसी ग्रुप से टकरा जाएगा। एर्थोगुल टाइप की कोई सीरीज भी जो नहीं बनती है हमारे पास। तो हमारे पास जो हम बनाते हैं वो हम अपने हिसाब से बनाते हैं। चैनल्स को भी एक थोड़ा सिस्टम अपना सोचना चाहिए कि इस तरीके से हम चेंज करें। आज हम जा रहे ना, ये यूट्यूब जो बंद कर दिया था 4 साल के लिए, इससे हमारे बच्चे जो है ना वो बड़े उनको नुकसान हुआ। कहानियों के बगैर जिंदगी नहीं है। हमारे यहाँ जब इसको पर आप खदगन लगाएंगे या पाबंदी लेकर आएंगे तो वो सोसाइटी जो है फिर कुछ और सोच लगेगी, कहीं और चल जाएगी। बिस्मिल्लाह। Hello everyone and welcome to another exciting episode of Behind the Curtain. Today I have the pleasure of having one of my favorite personalities of our choti si media industry. Before I pass on the floor to him for our session today, I must commence by educating those who might not be aware of his work, of my honorable guest and his prolific portfolio. They say once the mechanics of all that encapsulates the wonderful world of drama, tele, film production, the highest and most accurate responsibility of deliverance of content resides within the captain of the ship, who we call a director. A director not only streamlines the content, but is also responsible for the execution of his vision from paper to the screen. He is involved day and night, from the first letter of the screen to the right of casting, to choosing the right location, to the story, to highlighting even minute details of wardrobe, dialect of actors, and then above all, making all the actors act. One essence of the content has been absolved. The technical master is known for showcasing his work with all the team players in forming a successful product. Please note, those are not able to register factors I mentioned are clearly lacking in sense of direction and must go back to the drawing board. Anyhow, the legendary professional seasoned and creative director, producer, writer, actor in front of your screen is an extraordinary and humble person who has given years of his life to the media fraternity. An individual hailing with a degree in commerce who gave up his job working as a corporate 9-to-5 at Sui Southern Gas Company towards his commitments and passionate for the world of writing and directing. The iconic short films which we know as Shah Rukh Khan Ki Maut and Main Sawa Paanch Baje Aayi Thi were exhibited at Kara Film Festival, to helming dramas that knock doors of recognition that include Sadke Tumhare, the dark and epic Asirzadi, Chambeli, the stellar hard-hitting Udari, the very recent unforgettable mega production Aangan, and countless other serials. He's been seen as a performer in front of screen in various television commercials, dramas, films combined. And you have to be living under a rock if you do not know who I'm talking about. Very recently, his magnum opus and super hype film Superstar, starring Mahira Khan, was released last year. I was also part of the film in the capacity of marketing. One tiny thing I would like to add, I had the pleasure of gaining insights in the world of acting where he taught me how to spot good from the bad to amateur acting, also mechanics of guiding good talent to become better actors. Ladies and gentlemen, I have with me none other than Sir Mohammed Ehtishamuddin with me over here in a cyber meeting. Sir, assalamu alaikum, kaise hain, theek thaak? Assalamu alaikum, Rafe. Bhai, thank you very much for this kind introduction. Sabse pehle to jab itna sara tum bol rahe the to main kahin aur chala gaya. Maine kaha ye kaun aadmi hoga jiske bare mein itni sari baatein hogi. टेक्निकल भी होता है आप माशाल्लाह से, आपकी फिल्म दूसरी दम मस्तम शूट पे थी फ्लोर्स पे, और मैं इसलिए इससे सवाल शुरू करूंगा कि मुझे स्टेटस तो फिल्म का नहीं पता है, शायद कंप्लीट हो चुकी होगी, लेकिन क्योंकि कोविड का टाइम आ चुका है, इस वक्त कोविड का टाइम आ चुका है, इंडस्ट्री और दुनिया रिवॉल्व हो रही है, आप कहां देखते हैं इस वक्त इंडस्ट्री को, फिल्म इंडस्ट्री को, और जिस तरह से फिल्म कंप्लीट होती है वो किस तरह एग्जिबिट होगी आने वाले टाइम?
इस वक्त तो पूरी दुनिया में अगर आप देखें तो एक बड़ा क्राइसिस चल रहा है इन टर्म्स ऑफ, आप अगर फिल्म इंडस्ट्रीज को देख लें, बड़ी बड़ी फिल्में जो हैं वो ये कोविड की वजह से रुक गई, चाहे वो हॉलीवुड हो चाहे वो बॉलीवुड हो, जो बड़ी इंडस्ट्रीज हैं चाइना वो भी काफ़ी फिल्में बनाते हैं, तो पाकिस्तान तो बहुत एक छोटी सी एक इंडस्ट्री है, उसमें कोई 12-14 फिल्में जो हैं साल में आप देखने को मिल रही हैं आजकल, तो वो जैसा सबके साथ हुआ है वैसे हमारे साथ भी हुआ है। अच्छा एहतिशाम भाई, मैं आपसे पूछूंगा, जबरदस्त इंशाल्लाह सिनेमा इंडस्ट्री भी हमारी आगे बढ़ेगी और ये जरूर एक ट्रेजिक टाइम चल रहा है पूरी दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं। आपके ऊपर जब मैं रिसर्च कर रहा था तो लिखा था कि सुई सतन गैस कंपनी में आप काम करते थे और आप इस तरफ इस क्रिएटिव फील्ड में आ गए। मुझे लगता है कि हमारे पास इंडस्ट्री में रास्ते बहुत कम है जब किसी को डायरेक्टर बनना होता है, राइटर बनना होता है, क्रिएटिव फील्ड्स हो। आपने, आपके पास ये अपॉर्चुनिटी किस तरह आई और जिस तरह आप एंटर हुए इतने जबरदस्त तरीके से आपका पोर्टफोलियो बिल्ड भी हुआ, जरा एजुकेट करें ऑडियंस को, हाउ इजी और डिफिकल्ट इज इट टू बिकम डायरेक्टर एंड राइटर? इजी तो मुझे लगता है कि मैं थोड़ा देर में बना, कुछ और पहले बनना चाहिए था, लेकिन शायद उसकी वजह ये थी कि वो जब हम इस फील्ड में आए तो हमने मुख्तलिफ चीज़ें ट्राई आउट की, मतलब मैं पहले रीडिंग्स करता था, मुझे शौक था शुरू से, और जो प्रोज पोएट्री कंटेम्प्रेरी क्लासिक ये चीज़ें लिटरेचर से उठाकर और हम रीडिंग सेशंस करते थे, तो उन्हीं रीडिंग सेशंस में ऐसा हुआ कि तहरीक-ए-निस्वां हमारे पास एक शीमा किरमानी और खालिद अहमद उसको देखा करते थे, तो शीमा और खालिद भी एक तकरीब में वहाँ पढ़ रहे थे, तो वहाँ मैंने भी ये मेरे ख्याल वुमेंस डे पे एक तकरीब थी जिसमें मुख्तलिफ खवातीन राइटर्स की कहानियाँ वो पढ़ी जा रही थी और वहाँ कुछ शेर व शायरी भी थी और सब चीज़ें थी, तो मैंने भी वहाँ पे एक चीज़ पढ़ी, तो वो मेरे पढ़ने के अंदाज को देख कर उन्होंने कहा कि भाई आप हमारे साथ थिएटर क्यों नहीं करते, तो मैंने कहा मुझे तो शौक था थिएटर करने का हमेशा से, और बचपन में हमारे घर में ख्वाजा मोइनुद्दीन साहब जो एक बहुत बड़े ड्रामा निगार थे पाकिस्तान के, जिनके क्रेडिट पे बड़े प्लेस हैं, तालीम मालिगा, मिर्ज़ा गालिब बंदर रोड पर, लाल किले से लालू के वादी कश्मीर, वो हमारे घर में ऐसा था कि माहौल ऐसा था कि जिसमें हमारे ताया वो उनके पास वो उनकी बैठक होती थी और जो एक्टर्स थे वो आते थे और कभी कभी रिहर्सल भी हो जाती थी, तो वो देखते थे, फिर ये कि जब मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो हमने पुराने थिएटर में जाकर देखी, जब यहाँ पे वो वाले प्लेस हुआ करते थे जिसमें लोग टिकट खरीद के जाते थे उस ज़माने में, थियोसोफिकल हॉल, आदमजी ऑडिटोरियम, ये इब्राहिम अली भाई ऑडिटोरियम, यहाँ पे वो बड़े क्लासिक किस्म के प्लेस जो हैं वो हुआ करते थे, तो वो बचपन में वहाँ जाने का भी इतफाक हुआ, तो बैक स्टेज देखता था तो मुझे बड़ा शौक था कि मैं एक्टिंग करूँ स्टेज पे करूँ, तो जब थिएटर की बात आई तो मैंने कहा कि ये तो मुझे एक अपॉर्चुनिटी, हमेशा से उसको खोजने की कोशिश करता था कि किस तरह से करूँ, कोई ऐसा ग्रुप नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है कहीं, तो मैंने कहा कि मैं करूँगा, तो मैंने उनके साथ फिर तहरीक निस्वां के साथ बेशुमार प्लेस उस वक्त किए, और हम उस वक्त जो तहरीक निस्वां के प्लेस होते थे वो छोटे छोटे प्लेस हम करते थे और हम स्ट्रीट परफॉर्मेंसेस करते थे जाकर मुख्तलिफ, यानी हम थिएटर देखने के लिए हम लोगों को बुलाते नहीं थे बल्कि हम थिएटर लेकर उनके दरमियान चले जाते थे। वहाँ ये होता था कि बहुत कम हमें पैसे तो इतने नहीं थे उसमें, लेकिन शौक की वजह से और एक जज्बा था कि कोई हम ऐसा काम कर रहे हैं जो वुमेन एम्पावरमेंट के लिए इस्तेमाल होगा और सिविक सेंस डेवलप कर रहे हैं, सोशल चेंज लाने के लिए, लोगों की जिंदगियां शायद तब्दील हो जाए उससे कि हमारे एक प्ले देख के कुछ उनके घरों में उनकी उनकी सोच में तब्दीली कहीं आ जाए, तो छोटे छोटे ऐसे प्लेज होते थे जो मुख्तलिफ बड़े राइटर्स के प्लेज थे वो करने हम जाते थे, तो शीमा और खालिद जो है वो खालिद उसे डायरेक्ट करते थे और शीमा जो है वो उनका ही ग्रुप था, उसमें मुख्तलिफ लोग भी थे, उसमें डांसर्स भी थे, उसमें एक्टर्स भी थे, तो हमने ज़्यादातर चीज़ें वहीं से सीखी, और उसमें हुआ ये कि उस वक्त नापा जो इदारा बाद में कायम हुआ
उस वक्त वैसा इदारा कोई पाकिस्तान में था ही नहीं जहाँ पे कोई एक्टर्स को घूम करे, जहाँ उनको ट्रेन करे। तो हुआ ये कि होता ही था कि जब हम कुछ प्लेस करते थे तो इन्होंने ये इनिशिएटिव लिया तहरीक निस्वान, जो कि पहली मरतबा शायद पाकिस्तान में हुआ, और इसके लिए मैं क्रेडिट देता हूँ शीमा और खालिद को कि उन्होंने ये सोचा कि हम ऐसे प्लेस करें जिनको इंटरनेशनल डायरेक्टर्स आकर डायरेक्ट करें। तो उसमें हमने एक प्ले किया जो कि एक इजिप्शियन राइटर थे तौफीकुल हकीम, उनका एक प्ले था सुल्तान का फैसला, जो कि उर्दू में ट्रांसलेट किया था डॉक्टर आसिफ असलम फर्रुखी, मरहूम अभी पेंडेमिक में उनकी डेथ हुई, वो और खालिद अहमद दोनों ने मिलके उसको ट्रांसलेट किया था। और बांग्लादेश से एक बांग्लादेश में बड़ा थिएटर जी, और वहाँ पे तो वहाँ की यूनिवर्सिटी में बाकायदा ड्रामा डिपार्टमेंट भी मौजूद है, और वहाँ बड़े बड़े डायरेक्टर्स जो हैं वहाँ के निकले, जैसे जब उसके बाद जैसे हमने डॉक्टर जमील अहमद जो के ड्रामा डिपार्टमेंट के हेड भी थे और वर्ल्ड में चंद बेस्ट डायरेक्टर्स में उनका नाम था, वो भी बाद में आए। तो वहाँ से उनसे ये प्ले करने के बाद फिर एक और प्ले किया जिसका नाम था नेथन द वाइज, वो गोएथे इंस्टीट्यूट की ताबून से हुआ था, तो उसमें एक जर्मन डायरेक्टर को इन्वाइट किया था, उसमें सेलिंस्की एक नाम था उनका, और वो आए थे। तो उनको अंग्रेजी नहीं आती थी और उनको उर्दू भी नहीं आती थी, और प्ले था जर्मन जो के लेसिंग का एक प्ले था जो तकरीबन 250 साल पुराना, तो वो लेसिंग का प्ले जो है वो उस वक्त बैन कर दिया गया था वहाँ पे, और जब ये वॉल टूटी तो उसके बाद फिर उन्होंने दोबारा उसको कोर्स में शामिल किया। तो ये जब यहाँ आए और ये प्ले करने के लिए, तो इसको हम लोकलाइज थोड़ा सा किया, उसमें वो सिंध का सूफीज़म भी डाला और एक दरवेश था उसके अंदर, और वो दरवेश भी जो है वो एक कैरेक्टर उसमें इन करके, वो प्ले जो है वो जर्मन डायरेक्टर ने डायरेक्ट किया जिसे उर्दू नहीं आती, तो वो आए आके और वर्कशॉप कराई, और वर्कशॉप कराने के बाद उन्होंने बिल्कुल हमारे लिए वो बिल्कुल एक नया तजुर्बा था, क्योंकि हम तो जॉब करने वाले लोग थे, और हम सुशोधन गैस कंपनी से, मैं जैसे ही फारिग होता था मैं सीधा बस पकड़ के और पहुँचता था जनाब डिफेंस में खैबान शाहीन, जहाँ शीमा रहती थी वहीं उनके घर पे रिहर्सल्स होती थी, वो बाजाबता जहाँ बस मुझे छोड़ती थी वहाँ से तकरीबन मील सवा मील जो है मुझे पैदल चलना, तो मैं ऑफिस के बाद 4 बजे ऑफिस 4:30 बजे बंद होता था, वहाँ से मैं बस पकड़ता था, वहाँ पहुँचता था, फिर वहाँ से 1.5-2 मील में वहाँ चलता था, और उसके बाद फिर वापसी में कोई ना कोई मुझे मिल जाता था, मुझे ड्रॉप कर देता था, और इस तरह की चीज़ें। तो होता ये था कि वहाँ पहुँच के हम रिहर्स करते थे, तो वो ये जो आए सेलिंस्की, तो इन्होंने कहा कि मैं तो सुबह से शाम करूंगा और इसके लिए आपको छुट्टी लेनी पड़े, मुझे मैं वाहिद आदमी था शायद जो मैं जॉब करता था, बाकी लोग जो हैं वो भी कुछ लोग जॉब करते थे, लेकिन उसमें होता ये था कि मुझसे उन्होंने कहा कि भाई आप छुट्टी लेंगे, और ये 30-35 डेज का प्रोसेस है, क्योंकि मैं लिखता भी था तो वो कॉन्सेप्ट बनाता था, तो मैं असल में था कि वो ये बहुत सारे काम एक साथ कर लेगा, ठीक, तो मुझे जरा सा फोकस मैं करना चाह रहा था अपने आप को, तो मैंने कहा मैं नहीं करूँगा तो अपनी तरह का काम करूँगा, चैनल्स पे तो मुझे नहीं समझ में आ रहा था, तो उस वक्त जो नए नए चैनल्स आए थे तो थोड़ा सा इंडिया के चैनल्स की कॉपी करने लगे थे, वो ड्रामा नहीं हो रहा था जो ड्रामा हमारा होता था जो PTV के ज़माने में, तो मुझे ज़रा सा लगा कि मैं अपनी तरह का काम करना चाहता हूँ, तो फिर मैंने छोटी छोटी शॉर्ट स्टोरीज मुख्तलिफ खालिद साहब के साथ की आज TV के लिए कुछ ये चीज़ें की। फिर 2006 में ऐसा हुआ कि बस मुझे एक समझ में आने लगा कि एक दो किश्तियों में मैं नहीं चल सकता, अगर ये काम मुझे करना है ना तो मुझे फिर एक ही तरफ एज ए प्रोफेशन इसको लाना पड़ा, तो फिर मैंने रिज़ाइन किया और बियॉन्ड बॉर्डर्स एक नजम सेठी साहब ने उसकी बुनियाद रखी थी, और वो खालिद अहमद और मुझे उन्होंने अपॉइंट किया और कहा आप चलाएं, मुझे तो इसका तजुर्बा नहीं, आप लोग चलाएं, और मैं इसको चाहता हूं कि साउथ एशियन रीजन का एक चैनल हो और हम ये उस पर काम करेंगे, और हम यहां से बना के हम मुख्तलिफ दुनिया में चैनल्स पे बेचेंगे। उस वक्त तो पोर्टल का भी सिलसिला नहीं था, तो ऐसा लगा था कि हाँ ये चीज़ पॉसिबल है, तो हमने उस पर काम करना शुरू किया, और हम काम करते भी रहे, मुख्तलिफ चीज़ें हमने की उधर से। तो पहला ही मैंने मतलब पार्टीशन स्टोरीज के नाम से एक मैंने किया था सीरीज की,
जिसमें हमने इंडियन और पाकिस्तानी जो राइटर्स थे ऐसे ऐसी अनबायस होकर जिन्होंने लिखा उनकी कहानियां सिलेक्ट की. ये पार्टीशन का जो एक वो था उसमें मुख्तलिफ राइटर्स ने अपने मजहब को साइड पर रखकर इंसानियत के ऊपर जब लिखा कि उस जो पार्टीशन से इंसान मुतासिर हुए चाहे वो हिंदू थे या मुसलमान थे या सिख थे उन्होंने इंसानियत के हवाले से उन कहानियों को सिलेक्ट करके हम पार्टीशन स्टोरी रखी थी जो पीटीवी ने चलाई आज तक चला रहा है वो 2007 से हमेशा अगस्त में वो तकरीबन वो उसको रिटर्न करते हैं और उसमें से कोई 3-4 फिल्में फेस्टिवल्स में गई. और फिर सबसे ज़्यादा खुशी की बात ये थी मेरे लिए कि उन्होंने एक लेटर लिखा पीटीवी एकेडमी ने नजम सिटी उन्होंने ये कहा कि इसमें से हम ये 3-4 फिल्में ऐसी हैं जो हम पीटीवी एकेडमी में कोर्स का हिस्सा बनाना चाहते हैं. तो ये मेरे लिए बड़े एक बड़ी एजाज की बात थी. तो मुझे बड़ी शाबाशी मिली हमारे उस्ताद से भी खालिद अहमद साहब हमारे उस्ताद जिन्होंने जिनके साथ हम काम करते रहे. तो ये एक बड़ी खुशी की बात थी कि पीटीवी से ही ट्रेनिंग ली थी टेलीविजन प्रोडक्शन की. और वो दिन याद है कि जब हम पहली मरतबा कैमरा उठाकर उसका प्रोजेक्ट कर रहे थे और उसके बाद ये उन्होंने हमारी फिल्म ही ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल की. तो बड़ी बात. तो ये एक, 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 एक जर्नी थी और जर्नी आसान नहीं है. उसमें आपके पास शौक अगर है ना वो एक शेर है कि शौक को रहनुमा बनाया था आप ही आप कट गए रास्ते. तो जब आप शौक को अपना रहनुमा बना लेते हैं तो आपके रास्ते जो है वो आसान हो जाते हैं. अगर आपके मैं प्रोडक्ट्स देखूं हर किसी प्रोडक्ट की एक रिकग्निशन भी है रेपुटेशन भी है. आंगन एक खूबसूरत तरीन प्रोजेक्ट विद अ मेगा स्टेलर कास्ट आपने अच्छे तरीके से शूट किया. फिर हमारे पास एक कॉन्सेप्ट आया था रेटिंग्स फिनोमेना का कि रेटिंग्स ड्रामे की नहीं आती है तो लोग जज करना शुरू कर देते हैं कि यार ये ड्रामा इतना अच्छा नहीं था. मैं ये ब्लेम करता हूँ अपने तरफ से कि जब आप डिफरेंट कॉन्टेंट नहीं करते हैं कोशिश स्क्रीन से तो आपकी ऑडियंस डाइवर्ट हो जाती है एक अलग किस्म के कॉन्टेंट की तरफ जो इस वक्त हमारा बहुत कॉमन चल रहा है. क्या यही वजह थी कि हो सकता है कि रेटिंग्स ना आए लेकिन क्रिटिकली अपील किया गया हो? और क्या इस तरह की अगर हम चीजें करते रहेंगे कि हमारी हमारा कॉन्टेंट ड्रिफ्ट होता जाएगा? हमें कोई चेंज लानी चाहिए कॉन्टेंट में? नहीं लानी चाहिए कंटेंट में. चेंज लानी चाहिए, बिल्कुल लानी चाहिए. और कंटेंट ही जो है वो एक्चुअली किंग है. मतलब अगर हम कंटेंट पे काम नहीं करेंगे तो आगे चीजें जो है वो रुक जाएंगी. लेकिन सबसे बड़ा मसला हमारे साथ ये है लोग कहने को तो बहुत सारी बातें हो जाती हैं, लोग ब्लेम गेम शुरू कर देते हैं. ऐसा नहीं है जी, जी. उसमें सोचना भी पड़ता है कि एक्चुअली चैनल क्यों ऐसा कर रहा है. जी ठीक. कोई भी चैनल उठा ले जी सिर्फ हम की बात. जी जी बिल्कुल. अक्सर में बड़ा मुश्किल है कंटेंट को चेंज करना. क्या सुनाएंगे आप मुझे बताइए, क्या सुनाएंगे आप? सही. कोई ऐसी कहानी जो आप सुनाना चाहते हैं आप सुना सकते हैं? हमेशा आपकी कहानी जाके कभी ना कभी कहीं ना कहीं टकरा रही है. जब आपकी कहानी टकराएगी तो आप वो सुना नहीं पाएंगे. तो टकराना जो है ना वो बड़ा मसला है हमारे पास. कहने को बहुत सारी बातें लेकिन वो बातें कहेंगे कैसे? जब भी कोई ऐसी कहानी हम जिसमें हम कुछ हम कहना चाहेंगे वो ऐसा लगता है जब भी इसी वजह से तो टेलीविजन जो है वो घरों के अंदर सास बहू करता रहता है. हम उसको क्यों नहीं सोचते कि हमारा चैनल क्या दिखाएगा? क्या चुड़ैल जैसा कंटेंट हमारा चैनल चला सकता है? नहीं. तो यही मैं वजह आपको बता रहा हूँ कि हमारी जब भी हम कहानी सुनाने जाएंगे अगर हमारे पास खुली आजादी हो, आजादी का मतलब दूसरी आजादी है, कहने की बात कहने की आजादी है, दूसरी आजादी नहीं. जब भी हम कोई बात कहने जाएंगे या तो हम किसी ग्रुप से टकरा जाएंगे, ठीक है, ठीक है, या स्टेट से टकरा जाएंगे. हमारा नैरेटिव जो है वो या तो स्टेट से टकरा जाएगा, ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट से टकरा जाएगा, सही, या किसी ग्रुप से टकरा जाएगा. बिल्कुल ठीक है. कमर्शियल काम करेंगे गालियां उसमें भी पड़ती हैं. कहेंगे भाई ये क्या बकवास किया है आप, ठीक है ना, ये भी आप सुनने के लिए
इसमें तो यही है, हमारे पास तो कोई एर्तुगरुल टाइप की कोई सीरीज सीरीज भी जो नहीं बनती है हमारे पास. तो हमारे पास जो हम बनाते हैं वो हम अपने हिसाब से बनाते हैं. और इसमें मैं समझता हूँ ब्लेम गेम जो है वो बेकार. कंटेंट आप चेंज करें, इसी में कुछ चेंज लाने की कोशिश करो. चले भाई. अरे सर ये बताएं, डायरेक्टर्स की यूनिटी है सिस्टम? आप डायरेक्टर्स आप बैठ के आप कुछ करते हैं आपस में डिस्कशंस, कोई गिल्ड वगैरह इस तरह का सिस्टम अवेलेबल है? एक गिल्ड बनाया गया था डायरेक्टर्स गिल्ड के नाम से, और उसमें कुछ मीटिंग्स हुई, और फिर शायद सबकी अपनी अपनी मसरूफियत और फिर समझ में नहीं आया. इसी तरह से जैसे पाकिस्तान में और भी दूसरी चीज़ें होता है. हमारे पास प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन भी एक बनी, और वो अब जाके कहीं वो काफ़ी अरसे के अंदर जाके वो थोड़ी सी फाल हुई है समझ लें कि कुछ अच्छा होती. अच्छा UPA जो है यूनाइटेड प्रोड्यूसर, जी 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 जी, उसमें ही वो मसाले प्रोड्यूसर थे. इसी तरह डायरेक्टर्स की अगर वो गिल्ड बनी थी तो उसको कुछ फाल होना चाहिए था. कुछ चीज़ों में करने की कोशिश भी की, लेकिन मुझे लगता है सिर्फ अभी वो कागजी कार्रवाई के उसके अंदर ही फंसे रहे और चीज़ें आगे निकल के नहीं आ पाई. तो ये बड़ी ज़रूरी चीज़ें हैं जिनको एड्रेस करना ज़रूरी है और जिनके ऊपर बात करनी ज़रूरी है. असल में चैनल्स को भी एक थोड़ा सिस्टम अपना सोचना चाहिए कि इस तरीके से हम चेंज करें कि हम जैसे बहुत सारी चीज़ों में वही हिस्सेदारी वाली बात जो मैंने की थी कि हिस्सेदारी रिश्ते होने चाहिए बहुत सारे, उससे काम बेहतर भी होगा और एक तो फिर दिल लगा के भी काम, क्योंकि ओनरशिप आप दे रहे होते हैं ना बहुत सारी चीज़ों, क्योंकि पूरी दुनिया में ओनरशिप होती है तो जब भी आपका मामला दूसरा होता है. लेकिन आप अगर कोई BBC के लिए कोई सीरीज लिख देते हैं तो आपके बच्चों तक को भी चेक मिल रहा है अगर वो चल रहा होता है कहीं. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं. तो इसमें इन चीज़ों को सोचने की जरूरत है, क्योंकि आप ड्रामा चैनल के लिए बनता है और चैनल पे चलता है, और चैनल पे चलने के बाद YouTube पे भी चलता है. बिल्कुल सही है. और YouTube पे भी उसके मिलियन, बिल्कुल सही है, किसी प्लेटफॉर्म को भेज दिया जाता है. बिल्कुल सही है. तो ये जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती है ना, इसके ऊपर काम करने की जरूरत है. ठीक है. तरीके से अगर एक शख्स ने, मैं फिर रिपीट करूंगा जी, टेलीविजन इज राइटर्स मीडियम. बिल्कुल ठीक है. अगर राइटर्स से अच्छा काम आपने करवाना है तो आपको वही पैटर्न वही चीज फॉलो करनी होगी. तो दुनिया में एब्सोल्युट आप उनका हक देना होगा. एब्सोल्युटली. ठीक है ना. और मैं हालांकि मैं डायरेक्टर हूँ, मैं राइटिंग तो मैं कर नहीं रहा हूँ, लेकिन मैं फिर भी ये बात करूंगा कि वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है और वो उसकी रॉयल्टी उनको मिलनी चाहिए. मीडियम आप एक मीडियम के लिए ले रहे हो और दूसरे मीडियम पे आप नहीं चला रहे हो, अगर आप उस पर चला रहे हो तो उसमें उनका हिस्सा होना चाहिए. एब्सोल्युटली. क्योंकि एक राइटर जो है वो कितनी कितने कितनी चीज़ें लिख सकता है आप बताइए मुझे जिंदगी में अपनी, क्योंकि उसका जो चर्निंग का प्रोसेस है ना लिखने का, वो मेरे ख्याल है 8-10 से 12 साल का है. बिल्कुल सही. ऐसे आपको बहुत सारे राइटर्स मिलेंगे जो पूरी जान मार के आपके लिए काम करेंगे और जो आपके लिए अगला एसेट होगा, और इस चीज़ को देखने की ज़रूरत है. डायरेक्टर्स के साथ भी आपने ऐसी करना है. इसी तरह से आप, यानी ये तमाम चीज़ें जो हैं वो अगर आखिरी आदमी तक पहुंचती है ना सारी चीज़ें, जी जी, तो फिर चीज़ें होती हैं जिस तरह. लेकिन वो पाकिस्तान में ज़रा सा मुझे मुश्किल इसलिए नज़र आता है कि हम किसकी तरक्की की बात कर रहे हैं. हम अभी चैनल्स की तरक्की की बात कर रहे हैं, हम अभी उसकी तरक्की की बात कर रहे हैं. तो किसी भी सोसाइटी में सब चीज़ें साइमल्टेनियसली जो है ना वो आगे बढ़ रही होती है. Absolutely. तो सिर्फ कोई हम ये नहीं बोल सकते कि हमारी मीडिया इंडस्ट्री बड़ी टॉप पे जा रही है, हमारी कम्युनिकेशन इंडस्ट्री, हमारी इकोनॉमी जो है वो पूरी दुनिया में जहाँ कोई भी सोसाइटी हो वहाँ हर चीज़ साइमल्टेनियसली तरक्की करती है. उसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी साथ तरक्की कर रही होगी, मीडिया भी तरक्की कर रहा होगा, आपकी इंडस्ट्रीज और आपकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट भी साथ तरक्की कर रही होगी, इकोनॉमी भी साथ तरक्की.
तो ये सब चीजें एक साथ तरक्की करती है। तो हमारे यहाँ अभी ऐसा वक्त आया नहीं, हर चीज अपनी अपनी जगह पे जैसा है जो है कि बुनियाद पे चल रही है। तो वो वक्त शायद हम देखेंगे इंशाल्लाह, तो उम्मीद उसको छोड़ना नहीं चाहिए और आ जाएगा। और ये यूथ लाइक यूथ जिनको हम नहीं समझते हैं कुछ, जिनको हम समझते हैं कि हमने अपने वक्त में जो काम किया वो बेहतरीन था, और ये जो आजकल के बच्चे हैं ये नहीं कर सकते, ये सबसे गलत सोच है। ये आजकल के बच्चे ही जो है ना ये आगे जाके चेंज लाएंगे और चेंज दिखाएंगे और उसको एक्सेप्ट करना होगा। आप बिल्कुल ठीक, आपको मतलब जो भी ये समझता है कि हमने अपने जमाने में अच्छा काम कर लिया है वो और ये अब खत्म हो गया काम, वो गलत सोच है। उसको चेंज के साथ वो भी काम करना चाहता है वो चेंज के साथ आ जाए, क्योंकि आपको अपने रवैया वैसा रखना होगा। क्योंकि वो एक किसी ने कहा था कि अपने बच्चों को बुरा मत कहो क्योंकि उनका ताल्लुक अगले दौर से है। हजरत अली का कौल, जबरदस्त। ये अपने बच्चों को बुरा ना कहो क्योंकि उनका ताल्लुक अगले दौर से है। तो हम हम जो है वो पोसते हैं, तो ये ना करें, क्योंकि आप अगर डार्कनेस है तो वो उन बच्चों की वजह से नहीं है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल पहचान के डार्कनेस किसकी वजह से, तो उस डार्कनेस को कोसने के लिए आप बच्चों को बोलते हैं कि ये सब बकवास हो गया, ये बच्चे तो आजकल कैसे, नहीं, ये बच्चे उस पैदावार है, वो तमाम जो चीजें जिससे गुजर के हम आ रहे हैं उसकी पैदावार है बच्चे। और हमको चाहिए कि हम रोशनी तो जलाएं, उन बच्चों को सिखाएं, नहीं सिखा सकते। अगर आपको अगली नस्ल तैयार करनी है आप उनको कम से कम कुछ सिखा सकते हैं, बिल्कुल सही, कम से कम बोलना सिखा दें, बिल्कुल सही, कम से कम बोलना सिखा दें, कम से कम। वो कहते हैं ना कि बच्चों को बोलना नहीं आ रहा है, बच्चे को जो मुंह में आया बोल देते हैं, हाँ। उनको बोलना ही सिखा दें। वो जो पुराने बुजुर्ग जो है वो ये करते थे, बच्चों को लेके बैठ जाते थे, कोई कहा था अच्छा होता तो ब्राइट होता था, वो पुराने बुजुर्ग भी ये कहते थे कि वो बोलने से पहले आप उसको 3 गेट्स के अंदर से गुजारे फिर बोले, सही सही सही, तो तीनों गेट में से गुजरेगी बात, उसके बाद फिर बात बाहर निकले मुंह से, पहले गेट के पहुंचेंगे तो आप बोलेंगे कि क्या ये इज इट ट्रूथफुल जो आप कहने जा रहे हो वो सच है, आप कहेंगे हाँ सच है, ले जाए दूसरे गेट के पास, वहां दूसरे गेट के पास ले जाए, और दूसरे गेट पे पहुंच के आप ये पूछे अपने आप से कि क्या ये जरूरी है जो मैं कहने जा रहा हूँ कह दूं, इज इट नेसेसरी, अंदर से आवाज आएगी हाँ जरूरी है, कहना जरूरी है, तो फिर गुजार दें दूसरे गेट से और तीसरे गेट के पास पहुंचे, और तीसरे गेट के पास पहुंच के पूछे इज इट काइंड एनफ ये जो बात कहने जा रहे हो, तो ये उसके वो कहता हाँ काइंड एनफ, तो फिर वो मुंह से निकले बात, वो कहते ना पहले तोलो और फिर बोलो, बिल्कुल ठीक, वो सीखना है। ये सिर्फ बच्चों को नहीं सीखना है, ये बड़ों को भी सीखना है, क्योंकि हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला आज के लिए है कि ब्लेम कर देते हैं किसी को भी, जज बन जाते हैं, नहीं करना चाहिए। ये सब आमालनामे हैं आपके मेरे हम सबके, क्योंकि आज से 5 साल बाद अपना ट्विटर या अपना फेसबुक खोलेंगे तो उसमें किसके खिलाफ क्या बात की थी वो लिखा हुआ नजर आएगा। तो ये बोलने से पहले भी सोच लें, जज ना बने, बेहतरी की तरफ काम है, अंधेरे को कोसने से बेहतर है कि एक दिया जलाएं, रोशनी होगी, और रोशनी होगी तो फिर सबके लिए होगी, एक आदमी रोशनी को कैद तो नहीं कर सकता, तो रोशनी सबके लिए होगी, तो सब मिलके दिए जलाएं भाई, ये कीबोर्ड संसार जो है ना जरा कम करें, ठीक है, चीजों को सीखने की तरफ जाएं और अच्छा सोचें। ये मुल्क में बड़ा पोटेंशियल है और लोग बहुत मासूम भोले भाले लोग, इनको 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 जो है अच्छी बात करने की अच्छी ट्रेनिंग्स की उनकी ज़रूरत है, तालीम जो है ना वो हमारे पास बड़ा एक जिसकी कमी रहती है मुख्तलिफ जगहों पे, वो तालीम है, और तालीम के साथ साथ तरबियत पहले होती थी, वो तरबियत के लिए भी मौके हैं, लोग आजकल बच्चे भी और बड़े भी सब उसमें लग गए हैं, तो इस तरह की चीज़ें ज़रा सा कम होने लगी हैं जो पहले होती थी। अब अगर इस तरह से ये जो पेंडेमिक की वजह से तब्दीली आई है तो हो सकता है इसमें कुछ
और चीजें थे, अभी ये इंटरव्यूज हुए, कुछ लोगों ने अपनी बातें की हैं, बहुत अच्छी अच्छी चीजें सामने आई। तो जब ये खत्म भी हो जाएगी तो फिर हम इस पे आगे भी बात कर सकते हैं, कुछ ट्रेनिंग्स के ऊपर काम होना चाहिए बच्चों को। मैं जाता था पहले इंडस वैली स्कूल ऑफ आर्ट में, मैं गेस्ट फैकल्टी में था, उन्होंने मुझे कहा कि आप स्क्रीन राइटिंग और डायरेक्शन की ट्रेनिंग। सही। तो मैंने कहा भाई मैंने तो पढ़ा नहीं है कहीं से, तो मैं पहले अपना वो बनाऊंगा कि मैं पढ़ाऊंगा क्या। सही। और आप यकीन करें कि उसको उसको बना उस डिजाइन करने में मैंने बहुत कुछ सीखा। अच्छा, जबरदस्त। और आने जाता था तो वहाँ ऐसे सवाल आते थे कि मैं कहता था ये तो पढ़ के आऊंगा कल फिर बताऊंगा। तो फिर इसी तरह से मेरी ट्रेनिंग भी हुई एक तरीके से, और मैंने हाँ बहुत कुछ सीखा। और बच्चों के पास ऐसे आइडियाज, ऐसे ऐसे आइडियाज के अगर वो एग्जीक्यूट हो जाए, अगर वो बनाने का मौका मिल जाए उनको, तो ये तो आज हम जा रहे हैं ना, ये यूट्यूब जो बंद कर दिया था 4 साल के लिए, इससे हमारे बच्चे जो है ना वो बड़े उनको नुकसान हुआ, क्योंकि वो अगर नहीं बंद होता तो यहाँ से बहुत सारे जो है ना वो इस तरह के प्लेटफॉर्म, शॉर्ट फिल्म, ये वो सारी चीजें जो है वो बनती। मगर हमारे यहाँ जो है वो ये पाबंदी लग गई, और पाबंदी लगाने के बाद वालों ने ये नहीं सोचा कि हम पीछे, हमारे बच्चे पीछे रह जाएंगे। और इसमें तो बहुत सारी चीजें हैं जो बच्चे कहीं से करके सीखने के ताल्लुक से काम आ सकती है। कुछ इनका अपना प्लेटफॉर्म हो जाता जहाँ पे ये लोग अपनी छोटी शॉर्ट फिल्म डालते और बात करते हैं। कहानियों के बगैर जिंदगी नहीं है, ये समझ लेना चाहिए। और ये जो कुछ भी आप देख रहे होते हैं ये ही आपकी अपब्रिंगिंग में और उसमें बड़ी मामूल साबित होती है, आपको शऊर देती है, आपको सारी चीजें देती है। इमेज के जरिए ही आप सोच रहे होते हैं सारी चीजें। हमारे यहाँ जब इसको पर आप कदगन लगाएंगे या पाबंदी लेकर आएंगे तो वो सोसाइटी जो है फिर कुछ और सोचने लगेगी, कहीं और चल जाएगी। उससे बेहतर है कि उनको थोड़ा सा और पॉइंट ऑफ व्यूज जो है वो मुख्तलिफ, और सुनने की टॉलरेंस की, इसकी उसकी, ये हमारे पास कमी हो गई कुछ। तो आप, हम वैसे भी एक दूसरे से देखते हैं कि लड़ने लगे लोग, नहीं हुआ पॉइंट ऑफ व्यू, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, सबके जुदा जुदा। और सबको ये समझने की जरूरत है, क्योंकि किसी का बड़ा खूबसूरत शेर है कि चमन में इख्तलात रंगो बू से बात बनती, चमन में इख्तलात रंगो बू से बात बनती है, यानी गार्डन इज अ गार्डन, डिफरेंट फ्लावर्स एंड ऑफ द फ्लावर्स आर कंबाइंड। बिल्कुल। चमन में इख्तलात रंगो बू से बात बनती है, हम ही हम हैं तो क्या हम है। मैं बोला था कि जबरदस्त आपने बयान किया। मैंने कहा कि बहरहाल टाइम तो आपका बहुत ले गया, मैंने कहा जाते जाते इंडस्ट्री काफी देखती है, इंडस्ट्री देखती है, टैलेंट देखता है, यंगस्टर्स देखते हैं, कुछ फाइनल मैसेजेस, कोई एडवाइस हाउ टू मूव फॉरवर्ड एक्टिंग डायरेक्शन, इंस्पिरेशन बातें की, लेकिन कुछ फाइनल पॉइंटर्स अगर दे दें आप सुनने वालों के लिए। भाई मुश्किलात तो होंगी, मतलब मैं सोच रही थी तो मुश्किलात तो बगैर मुश्किल के तो कहीं से भी ऐसा नहीं है कि आप आसानी से, वही मैंने आपसे पहले कहा कि अगर आप शौक रखते हैं जी जी तो आपको मुश्किलात नहीं लगेंगी, आपको मजा आएगा ठीक है, आप निकल। सही। वरना तो आपको एक जहां भी आप जाने लगेंगे वो कोई आपको कहेगा इधर से ना जाओ जी, यहां से ये ना करो, वो ना करो जी, आप अपने वक्त और हालात के हिसाब से फैसला करके आप जो है आगे बढ़े। हमारे पास तो मतलब यूं हो जाता है कि आप उसको तलाश करने में ही गलत समझ में चले जाते हैं और फिर काफी दिन लग जाते हैं उसमें। तो सही लोगों से करें, बहुत सारा काम हो रहा है, बहुत अच्छे लोग काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे लोग काम कर रहे हैं, सही लोगों से राबता कर रखें, काम को बुनियाद बनाएं, काम के लिए जाएं, काम सीखने के लिए जाएं, काम आपको मिलेगा। अगर आप ये सोच के जाते हैं कि भाई 95% आपके रोज की बातें पूरी हो रही है ना, ठीक है, मतलब मैं अगर कहूँ राफे बताइए
कि आज आपने क्या किया, तो आप कहेंगे मैंने ये किया, तो आपने कल क्या करना है, तो आप मुझे बताएंगे भाई मुझे सुबह में 8 बजे उठूंगा, 7 बजे उठूंगा, 8 बजे नाश्ता करूंगा, यहाँ जाऊंगा, वहां जाऊंगा, बैंक जाना, ये कोई भी आदमी अपना प्लान करता है तो उसी तरह से करता है। और मोस्टली 95% आपका प्लान पूरा हो जाता है। बिल्कुल ठीक, आपने सुबह उठे, आप 8 बजे के 8:30 नाश्ता कर लिया होगा, 9 बजे चले जाओगे, रात 9 बजे घर वापस आना था, 10 बजे आ गए होंगे, लेकिन आप वो सब काम करके ही आते हैं ना। ठीक, तो ये काम आपने सीखना है ना, ये भी 90% 95% हो जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको करना है, और उसको उसके अंदर आपको घूम करने के तरीके ढूंढने, और ऐसे लोगों में बैठे जिनका काम आपको जैसा काम आप करना चाहते हैं। सही, मतलब उसमें कोई कबात नहीं कि आप अपना क्लैन ना बनाए, क्लैन आप अपना ट्राइब बनाए यार, मतलब। और ये ट्राइब जो है ये जुदा नहीं होते हैं, एक दफा किसी के साथ काम कर लिया तो जिंदगी भर वो आपका ट्राइब बन जाता है। बिल्कुल ठीक है, आप कभी आगे जाके भी कोई चीज देखते हैं, आप बोलते हैं यार उसमें बड़ा मजा आया, तो वहां जाते हैं तो आपको उस क्लैन के सारे लोग मिल जाते हैं। सही, बिल्कुल सही, वो याद, और अच्छी यादें लेके निकलेंगे तो अच्छा ही याद करेंगे। एब्सोल्युटली, वरना एक प्रोजेक्ट करके आप बोलेंगे मैं लानत भेजता हूँ इस प्रोजेक्ट के ऊपर, अच्छा तजुर्बा नहीं हुआ मुझे, ये सोचते हैं आप, अच्छा काम कर सकते हैं। प्रतिशांत भाई आपके साथ टच में भी आया, क्योंकि मेरे ख्याल से आपने जो बातें की इतनी फुल ऑफ नॉलेज थी, मतलब लर्निंग बहुत होती है आपके साथ जब भी सेशन लगता है, तो मेरा ख्याल है कि जो भी देखेगा इसको जरूर एक लर्निंग के हिसाब से सीखेगा। मुझे बहुत सारी बातें नहीं पता थी आपके बारे में, जो आपकी जर्नी रही है, किस तरह आपने स्ट्रगल की है, किस तरह आपने सीखा है। हम सब बाहर वाले नए डायरेक्टर्स को लगता है कि यार ये सारे डायरेक्टर्स ऐसे आ गए, वहां से आ गए, ऐसे आ गए, इतनी बड़ी स्ट्रगल होती है, जो मेरे ख्याल से बहुत जरूरी है जो हमारी इंडस्ट्री समझे, और मेरे ख्याल से इस तरह कोई भी एवेन्यू अवेलेबल नहीं है। तो इसे मैंने अपना फर्ज समझा कि मैं सीनियर से बात करूं और इश्यूज को भी पॉइंट आउट करें, पॉजिटिव एस्पेक्ट को भी पॉइंट आउट करें, यूनिटी को भी पॉइंट आउट करें, ये रीजन था। और मैं शुक्रगुजार हूँ आपने टाइम निकाला इसके लिए, एंड आई होप के कंटेंट सवाल बिल्कुल ऑन पॉइंट थे, आपको भी मजा आया, आई होप के वो मेरे तरफ से कोई सही सवाल थे, और अगर कोई गलती होगी तो उसके लिए माफी तलाफी। और आपके बहुत, काम बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया मुझे, काफी दिनों से तुम मुझे ट्राई कर रहे थे और वो मुझे मिल नहीं रहा था, तो थैंक यू वेरी मच, ये बहुत अच्छा तुमने ये चीज शुरू की है। और देखो ना ये प्लेटफॉर्म है, ये जो तुम करना चाह रहे थे ये अभी किसी चैनल पे होता तो तुम हम सामने सामने की बात करते, लेकिन इस तरह के शोज नहीं हो रहे हैं। जी हां, ये जो इस तरह के शोज हैं ये देखो ये प्लेटफॉर्म है, इसके ऊपर ये कुछ लोगों तक पहुंचेगा जरूर, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई चीज हम यहाँ लेके हम बोले के चलो छोड़ो आप रहने दो, जो चीज करना चाहते हैं वो हम कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ये प्लेटफॉर्म है पे हमने किया, आगे कोई और बड़ा प्लेटफॉर्म होगा उसके ऊपर इंशाल्लाह इस तरह के टॉक शोज होने चाहिए, और मुख्तलिफ डायरेक्टर्स हैं उनकी अपनी अपनी जर्नी है, और जो भी काम कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बड़ी मेहनत से काम कर रहे हैं, और जो हमारे जो फैसिलिटेशन या जो जिस तरह के हमारे वसाइल है उनके हिसाब से हम काम कर रहे हैं, इंशाल्लाह आगे और अच्छा काम करने देखने को मिलेगा, और देखते हैं क्या हम भी कॉन्सेप्ट पे काम कैसे करेंगे, क्या हमें चैनल हमसे क्या चाहेगा, हम चैनल को क्या कहेंगे कि हम क्या करना चाह रहे हैं, तो ये सारी चीजें जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जैसे ये इसकी पेंडेमिक की सूरत हाल ठीक होती है तो मुझे लगता है कि जब बाहर आएंगे तो और भी बहुत सारी चीजों से और दायरों से इंशाल्लाह जो कैद थी वो कैद में बहुत सारी चीजें नजर आई अपनी, खेलने की जगह नहीं मिली ना, तो आपने आपको देखा अपने, तो अब जब ये कैद से बाहर आएंगे तो वो जो दायरों में हम कैद हो गए हैं इंशाल्लाह उन दायरों से भी बाहर आएंगे इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह अच्छी आगे की नई चीजें देखने को। ठीक है, ठीक सर, अपना ख्याल रखिएगा, आपसे बहुत जल्द बात होगी और इंशाल्लाह वापस आके मुलाकात भी होगी चाय पियेंगे साथ। इट वाज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू, एंड दुआ में याद रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, थैंक यू सर।
दुआओं में याद रखिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और इस बीमारी से पूरी दुनिया को जल्द से जल्द आज़ाद कराए।